हल्की हवा, दीवार पर टिकी घड़ी की टिक टिक। रात के 2 बजे थे। मैं गहरी नींद में था। दरवाजा धीरे से खुलता है। बेटा उठ, रसोई में आ, जरूरी बात है। बेटा उठ, रसोई में आ, जरूरी बात है। धीमे कदमों की आवाज, घड़ी की टिक टिक तेज होती जा रही है। रसोई में पहुंचा, लेकिन वहां कोई नहीं था। फिर किसी ने पीछे से कंधे पर हाथ रखा। मैं पलटा। माँ थी, लेकिन उनकी आंखें सफेद, मुंह से खून टपक रहा था। मैंने तो तुम्हें बुलाया ही नहीं। हर आवाज भरोसेमंद नहीं होती। कभी कभी वो कुछ और होती है। लाइक करो अगर तुमने भी कभी किसी अजीब आवाज को सुना है।